सो हाय गाइस, ये है ऑरपैट का 2000 वॉट फ़ैन हीटर जिसे मैंने अमेज़ॉन से करीब 1100 रुपये का बाय किया है। हीट सेटिंग की बात करूँ तो यहाँ आपको दो सेटिंग मिल जाएंगी, एक लो और एक हाई। साथ में आपको एक फ़ैन के लिए प्लस एक स्विच ऑफ के लिए भी मिल जाएगा। प्लस ये आपका एक जो फ़ैन हीटर है वो सेफ्टी मैश के साथ आता है। साथ में आपको कूल टच बॉडी मिलेगी। इसका मतलब है कि आपके हीटर की बॉडी बिल्कुल भी गर्म नहीं होगी। यहाँ पर आपको 1 साल की वारंटी भी मिलेगी। वायर की लेंथ की बात करूँ तो वायर की लेंथ काफ़ी अच्छी है, जो कि आप इसे कहीं भी रख के बड़े ही आसानी के साथ यूज़ कर सकते हैं। तो ये है इसका एक ओवरऑल डिज़ाइन। तो बेसिकली इस प्राइस रेंज में ये मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा। तो आप डेफिनेटली एक बार इसको कंसीडर कर सकते हैं। सो थैंक यू सो मच गाइज फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।